हे गाइस, वेलकम बैक टू लर्न विद रजनी। फ्रेंड्स, राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी के एस्पायरेंट्स के लिए बहुत ही बड़ी न्यूज़ है और वो ये है कि आपके टाइपिंग टेस्ट की डेट आ चुकी है। अभी अभी राजस्थान हाई कोर्ट ने अपना नोटिफिकेशन डाला है अपनी वेबसाइट पर और उसमें बताया गया है कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो 5 से 7 जुलाई तक होगा। फ्रेंड्स, 5 से 7 जुलाई तक आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। अभी अभी 13 मई को ही आपका रिटन टेस्ट का जो रिजल्ट था वो डिक्लेयर हुआ था। उसके बाद से काफ़ी स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे थे कि मैम टाइपिंग टेस्ट कब होगा, कब हो सकता है, कितना टाइम मिलेगा। तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपको लगभग 40 to 45 डेज मिलते हैं रिजल्ट आने के बाद। ज़्यादा टाइम हाई कोर्ट नहीं देता है। रिटन का जब रिजल्ट आ जाता है उसके बाद आपको ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाता है। तो वही हुआ, आपके पास लगभग 39 to 40 डेज हैं। तो 39 to 40 डेज ही आपके पास बचे हैं। आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो 5 जुलाई से 7 जुलाई तक होगा। अब बात करते हैं कि इतने से कम टाइम में आप किस तरह से अपनी टाइपिंग और एफिशिएंसी को और ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं। उस पे मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ में बताऊंगी। काफ़ी स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि मैम हम घर पर प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो टाइपिंग की प्रैक्टिस हम घर पर ही कर रहे हैं और काफ़ी टाइम दे रहे हैं, तो क्या हमें सेंटर ज्वाइन करना चाहिए। फ्रेंड्स, अच्छी बात है कि आप घर पर टाइम दे रहे हो, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपको सेंटर ज्वाइन करना ही करना है। अब तो आपको एक दिन का भी वेट नहीं करना है क्योंकि आपके पास 38 to 40 डेज ही बचे हैं। तो आपको कल से ही सेंटर ज्वाइन कर लेना है। मेरा आपको पर्सनल सजेशन यही है, आपको सेंटर ज्वाइन करना ही करना है। भले ही आप घर पे कितनी भी प्रैक्टिस कर लो, लेकिन आप जब सेंटर पे जाओगे वहां पर 20-30 लोगों को एक साथ बैठकर फिर आप टाइपिंग टेस्ट दोगे तो वो जो माइंड मेकअप होगा ना, वो सेम एग्जाम वाला माइंड मेकअप हो जाएगा। तो आपको सेंटर ज्वाइन करना है और वहां जाकर आपको टेस्ट देने हैं, टाइपिंग टेस्ट अच्छे से देने हैं। एफिशिएंसी की बात करूं तो एफिशिएंसी अगर जिनको आती है, जो प्रो है एफिशिएंसी में, उनके लिए तो अच्छी बात है। बाकी अगर एफिशिएंसी जिनकी थोड़ी वीक है या जिनको बहुत कम आता है कंप्यूटर, उनको भी एफिशिएंसी के लिए सेंटर ज्वाइन करना चाहिए। आपको टाइपिंग टेस्ट और एफिशिएंसी दोनों के लिए ही कंप्यूटर सेंटर ज्वाइन करना चाहिए। कई स्टूडेंट्स मुझसे ये पूछ रहे हैं कि मैम हमें कोई अच्छा सा सेंटर बताओ जहाँ पर हम अच्छे से तैयारी कर सकें। देखो, सारे सेंटर अच्छे ही होते हैं क्योंकि जिस भी सेंटर पे आप जाओगे आपको वही पीसी मिलेगा, ठीक है, वही कीबोर्ड मिलेगा। काम आपको करना है, ठीक है, काम आपको करना है। तो अच्छा या बुरा नहीं होता है सेंटर। जिसके भी रिव्यूज अच्छे हैं आसपास में आप पता कर ले जहां, और मैं तो ये कहूंगी कि जहां जाना आपके लिए इजी है। ऐसे नहीं है कि किसी ने बताया यार वो सेंटर अच्छा है, वहां पर जाने के लिए आप 1-1.5 घंटे ट्रेवल करके वहां जा रहे हो तो कोई मतलब नहीं है। तो जहां आप इजी वे में जहां जा सकते हो और जहां जाकर आपको अच्छे से आप प्रैक्टिस कर सकते हो, उस सेंटर को ज्वाइन कर लें। सेंटर कोई भी अच्छा या बुरा नहीं होता। हाँ, एफिशिएंसी में थोड़ा सा फर्क पड़ सकता है कि एफिशिएंसी में जो भी टीचर है कंप्यूटर का वो किस तरह से क्या बताता है, तो एफिशिएंसी में मैटर कर सकता है सेंटर का, लेकिन टाइपिंग में कोई ज़्यादा मैटर नहीं करेगा। तो आपको सेंटर ज्वाइन करना ही करना है। कुछ स्टूडेंट्स की क्वेरी ये भी थी कि मैम हमने जस्ट जो हमारी जो मेरिट है, हमने अपनी कैटेगरी की मेरिट को सिर्फ क्वालिफाई किया है, मतलब मेरिट से हम 2-3 नंबर ही ज़्यादा हैं, तो क्या हम टाइपिंग टेस्ट की तैयारी करें? जी हाँ, बिल्कुल आपको करनी चाहिए। टाइपिंग टेस्ट की तैयारी करनी चाहिए और टाइपिंग टेस्ट देना चाहिए। तैयारी करके ही देना चाहिए क्योंकि हो सकता है आपके बहुत ज़्यादा अच्छे मार्क्स आ जाएं और आप मेरिट क्वालिफाई कर जाओ, फाइनल मेरिट क्वालिफाई कर जाओ। क्योंकि ऐसा नहीं कि आपने कोई काम किया ही नहीं हो और उससे पहले ही आप हार मान रहे हो, तो ऐसा नहीं करना है। आपको टाइपिंग की तैयारी करनी है, भले ही आप मेरिट से 2 नंबर, 5 नंबर या 7 नंबर ज़्यादा हो, आपको अच्छे से टाइपिंग की तैयारी करनी है। क्योंकि मान लो आपने टाइपिंग की तैयारी अच्छे से की और आप 2-3 नंबर ही ज़्यादा हो मेरिट से और फाइनल मेरिट में आपका नहीं होता है,
लेकिन आप टाइप टेस्ट में बैठोगे, तैयारी के साथ वो दोगे, तो वो जो एक्सपीरियंस है वो आपको, अभी जो एलडीसी की वैकेंसी आ रही है 14,000 पदों पे वैकेंसी आने की पॉसिबिलिटी है पूरी, वो चीज आपको उसमें काम आएगी। तो आपको जो स्टूडेंट्स 2-3 नंबर ही ज्यादा हैं मेरिट से, आपको भी अच्छी तैयारी के साथ ही टाइप टेस्ट देना है और आपको ये सोचकर देना है कि हाँ मेरा सिलेक्शन होगा। जिन स्टूडेंट्स के मेरिट से बहुत ज़्यादा मार्क्स ज़्यादा हैं, मेरिट जो भी कट ऑफ है उससे काफ़ी ज़्यादा मार्क्स हाई हैं, उनको तो बिल्कुल भी गलती नहीं करनी है, क्योंकि ये आपके पास सुनहरा मौका है एक अच्छी गवर्नमेंट जॉब पाने का। तो आप टाइप टेस्ट में बिल्कुल गलती ना करें, सेंटर ज्वाइन कर लें और अच्छे से प्रिपेयर करें। फाइनल जो लिस्ट होगी उसमें आपका नंबर जरूर होगा। कई स्टूडेंट्स की ये भी क्वेरीज थी कि मैम हम वीडियो मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो हम टाइपिंग को कितना टाइम दें, या तो हम सिर्फ टाइपिंग ही करें या फिर हम वीडियो की तैयारी करें, टाइपिंग को छोड़ दें। उन स्टूडेंट्स को मैं ये कहूँगी कि आपको वीडियो मेंस की तो करनी ही करनी है, स्टडी के साथ साथ आपको सेंटर ज्वाइन कर लेना है और वहां पर आपको टाइपिंग करनी है। कुछ देर घर पर आकर भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप पूरे दिन में 3 घंटे आप टाइपिंग के लिए अगर निकाल लोगे वीडियो मेंस की तैयारी के साथ साथ, तो आप अच्छी कंडीशन में होगे। तो विश यू ऑल द बेस्ट। आप सभी लोगों को अच्छे से तैयारी करनी है और फाइनल लिस्ट में आपको अपना रोल नंबर लाना है। डिटर्मिनेशन के साथ आपको तैयारी करनी है, बिल्कुल भी डिमोटिवेट नहीं होना है और एग्जाम की जो तैयारी है, टाइपिंग की जो तैयारी है, उसमें पूरे जोश और पूरे जुनून के साथ लग जाना है। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।